करेंगे, बहुत जल्दी असर करता है ये। जैसे आपने जो है चूल्हे के ऊपर सेकना है, चम्मच ऐसे हल्का सा सेक कर गर्म करके, उसके बाद हम इस तरीके से, ये देखिए, इस तरीके से हम ये लेंगे और इसमें हम ये फिंगर की मदद से आप इसको हल कर लीजिए और बस ये 1 चम्मच जो है आपने मिला देना है, ये फौरी तौर पे असर करता है। अल्लाह शाफ़ी अल्लाह काफ़ी। तो बस इसी तरीके से आपने अपने बच्चे को या अपने खुद इसको पी लेना है अल्लाह शाफ़ी अल्लाह काफ़ी कह के, और फिर इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आप फ़ौरन अफ़ाका होगा इंशाल्लाह ताला। तो मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए, कमेंट्स करके मुझे बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने इतनी लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़ एंड टेक केयर।